गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो आप सभी जानते हैं कि हमारे लिए हमारी एक्टिव हेल्दी लाइफस्टाइल के लिए 3 चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है। क्या? जैसा कि हमारा प्रॉपर न्यूट्रिशन इंटेक करना, अच्छा खाना खाना, दूसरी चीज़ वाटर इंटेक प्रॉपर करना, उसके तीसरी चीज़ आती है नींद। तो क्या आप लोग अपने घर में अच्छे से सोते हैं? क्या आपकी नींद प्रॉपर है? क्या आपकी नींद किसी और की वजह से खराब तो नहीं हो रही है, या आपको खुद को ऐसा तो नहीं है कि आपकी नींद आप ही की वजह से खराब हो रही है, रात को प्रॉपर नींद नहीं आ पा रही है? आपकी फैमिली में कोई स्नोरिंग मतलब खर्राटे लेता है और आपको इसका इलाज अभी तक नहीं पता है कि खर्राटे भी ठीक हो सकते हैं और कैसे हम इसको क्योर कर सकते हैं, क्या वो इतने डेंजरस भी हो सकते हैं? तो चलिए कल मिलते हैं और बात करते हैं स्नोरिंग के बारे में। थैंक यू सो मच।